ठंडी ठंडी हवा चली है, खुशबू बिखरी गली गली है। लगता जैसे प्याला भर भर पिला रहा सबको ठंडाई। सुबह हुई है, जागो भाई। मंदिर में पूजा की घंटी, पुस्तक लेकर बैठा बंटी। दूध दूध की सुनी पुकार, बर्तन लेकर दौड़ी आई। सुबह हुई है, जागो भाई। होमवर्क छुटकू का होना, छुटकी का भी रोना धोना। दादाजी छज्जे से बोले, चाय अभी तक नहीं बनाई। सुबह हुई है, जागो भाई। इतने में आया अखबार, लेकर खबरों का संसार। पापा बोले, बुरी खबर है, पर जीतेगा सदा भलाई। सुबह हुई है, जागो भाई। जल्दी उठकर जरा नहा लो, मलमल सारी मैल भगा लो। जो लिहाफ ओढ़े सोते हैं, आएगी कल उन्हें रुलाई। सुबह हुई है, जागो भाई। है, जागो भाई। बच्चे ने आसमान में देखा, सबको आपस में लड़ता पाया। कोई कहे मैं हूँ बलवान, कोई कहे मेरा सुंदर है गान। कोई कहे मैं लाता ठंडक, कोई कहे मैं हूँ सुंदर। बच्चे को देख मुस्कुराते, लाए सब अपनी दलील उसके पास। ए बच्चे तुम ही बतलाओ, कौन है ज्यादा मूल्यवान? कौन है ज्यादा मूल्यवान? बच्चा लगा सोचने और बोला, तुम ही पहले करो अपने गुणगान। सुनकर मैं बतलाता हूँ, कौन है ज्यादा मूल्यवान। आगे आए सूरज महाराज, गाने अपना गुणगान। रोज सुबह को जल्दी उठकर सबको सदा जगाता हूँ। शाम हुई तो लाली फैलाकर अपने घर को जाता हूँ। दिन भर खुद को जला जलाकर मैं उजाला फैलाता हूँ। उसका जीना ही जीना है, जो काम सभी के आता हूँ। चंदा हूँ मैं दूर गगन का, रोज रात को आता हूँ। पर एक बात समझ नहीं आई, दिन में मैं छुप जाता हूँ। कभी बड़े कभी बड़ा कभी छोटा हूँ, कभी गोल गोल बन जाता हूँ। इतने सारे रूप मगर मैं बोलो कहाँ से लाता हूँ। कभी यहाँ तो कभी वहाँ, कहाँ कहाँ को जाता हूँ। कभी बादलों की ओट में चुपके से छुप जाता हूँ। आसमान की दुनिया में मैं दिन भर सैर लगाता हूँ। मस्त पवन के झोंकों से अपना दिल बहलाता हूँ। जीवन का आधार वृक्ष है, धरती का श्रृंगार वृक्ष है। प्राण वायु दे रहे सभी को, ऐसे परम उदार वृक्ष हैं। ईश्वर के अनुदान वृक्ष हैं, फल फूलों की खान वृक्ष हैं। मूल्यवान औषधियां देते, ऐसे दिव्य महान वृक्ष हैं। देते शीतल छांव वृक्ष हैं, रोके थकते पांव वृक्ष हैं। लाखों जीव बसरे करते, जैसे सुंदर गांव वृक्ष है। जनजीवन के साथ वृक्ष हैं, खुशियों की बारात वृक्ष हैं। योगदान से इस धरती पर वरदान वृक्ष हैं, ले आते वरदान वृक्ष हैं। जीव जगत की भूख मिटाते, ये सुंदर फलदार वृक्ष हैं। जीवन का आधार वृक्ष हैं, धरती का श्रृंगार वृक्ष है। बया हमारी चिड़िया रानी, तिनके लाकर महल बनाती। ऊंची डालों पर लटकती, खेतों से फिर दाना लाती। नदियों से भर लाती पानी, बया हमारी चिड़िया रानी। ऋतुएं आई रंग बिरंगी, गर्मी आती धरती तप जाती। कड़ी धूप में हमें तड़पाती, मुन्नू दौड़ बर्फ ले आती।
ठंडा शरबत हमें पिलाती। वर्षा आती बादल आता, झम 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 पानी बरसाता। गली गली में पानी भर जाता, लोग निकलते लेकर छाता। वर्षा जाती सर्दी आती, सर्दी में हम बहुत ही भांति। गुड़ गन्ना खाने को लाती, दादी हमको कथा सुनाती। सर्दी जाती पतझड़ आता, वृक्षों को दुख दे जाता। जंगल की सुंदरता सारी, पतझड़ से जाती है मारी। जाता पतझड़ बसंत आ जाता, वन उपवन तब संवर जाता। धरती बन जाती है दुल्हन, कौन कौन है सज जाता। 7 रंग की चूनर ओढ़े, आसमान में खड़ा हुआ है। सूरज की किरणों से जगमग, देखो इंद्रधनुष निकला है। जब जब नभ में बादल बरसे, रिमझिम बूंदे लाए। तड़क तड़क जब बिजली कड़के, घुमड़ घुमड़ बादल गरजाए। थम गई बारिश शांत हुआ सब, हुआ उजाला फिर अंबर पर। लाल बैंगनी आसमानी पीला, हरा नारंगी गहरा नीला। देखो सारे रंग बिखरे, नभ में कोई डटा खड़ा है। सूरज की किरणों से जगमग, देखो इंद्रधनुष निकला है। फिर से इंद्रधनुष निकला है, देखो इंद्रधनुष निकला है। कभी हवा धीरे से चलती, कभी हवा में आती तेजी। जाने कौन से देश से आती, किसने है ये भेजी। शुरू कहाँ से यह होती है, कौन जगह पर रुकती। सर्दी गर्मी हरदम चलती, नहीं कभी है थकती। वर्षा में भीगी चलती है, जाड़ों में यह शीतल। जून मास में लू बन जाती, गरम थपेड़े पल पल। यह बसंत में मंद पवन है, गंध उड़ाती क्षण क्षण। जब यह गुस्से में आती है, बन जाती है अंधड़। ने बड़े प्रेम से हवा भेंट में दी है। इस भूतल पर इस जीवन की उसने रक्षा की है। जिम्मेदारी हम पर भी है इसे साफ रखने की। धूल धुआं से इसे बचाएं, चाह अगर जीने की। ये लहरें भी गाती हैं, कल कल छल छल के मधुर स्वरों में अपने गीत सुनाती हैं। मैं देख रही थी अभी अभी, ये भी मुझ जैसी मचल रही। क्या जाने अब क्या मिला इन्हें, भर भर उमंग में उछल रही। तट से आकर हंस हंस कर अपनी बातें कह जाती हैं। ये लहरें भी गाती हैं। मैं कब से बुला रही इनको, पर मेरे पास नहीं आती हैं। कुछ खेल खेलती इसलिए तट तक आकर फिर भाग जाती हैं। मैं चलूं साथ खेलूं इनके, देखो ये मुझे बुलाती हैं। ये लहरें भी गाती हैं। अपने संग खेल खिलाने ये शशि को उतार लाई नभ से। हर एक लहर के साथ साथ शशि भी है खेल रहा तब से। कैसे धीमे धीमे जल के झूले पर उसे झुलाती है। ये लहरें भी गाती हैं। रुकती ना कभी ये क्षण भर भी, जीवन भर बहना सीखा है। भर भर उमंग सदा हृदय में, आगे बढ़ना ही सीखा है। हंस हंस कर जीवन पथ पर बढ़ते जाओ ये कहती जाती हैं। ये माँ ये लहरें भी गाती हैं। रिमझिम बरसा पानी, देखो आ गई वर्षा रानी। काले काले बादल गरजे, झम झम कर पानी। चमचम बिजली चमक रही है, चारों ओर हरियाली है। छम छम बूंदे बरस रही हैं, घनघोर घटा मतवाली है। भर गए सारे ताल तलैया, मेंढक गीत सुनाते हैं।
सौंधी मिट्टी महक रही है, पेड़ खड़े मुस्कुराते हैं। मैं भी आऊं तुम भी आओ, बारिश में सब खूब नहाओ। मैं भी आऊं तुम भी आओ, बारिश में सब खूब नहाओ। कागज की सब नाव बनाओ, मिलकर पानी में तैराओ। चला गया जो समय लौटकर कभी नहीं फिर आता, सदा समय को खोने वाला कर मलमल पछताता। जिसने इसे न माना उसको इसने भी ठुकराया, लाख यत्न करने पर भी हाथ न उसके आया। हो जाता है एक घड़ी के लिए जन्म भर का रोना। समय बहुत ही मूल्यवान है, व्यर्थ कभी मत खोना। धन खो जाता श्रम करने से, फिर मनुष्य है पाता। स्वास्थ्य बिगड़ जाने पर उपचारों से है बन जाता। विद्या खो जाती फिर भी पढ़ने से है आ जाती, लेकिन खो जाने से मिलती नहीं समय की थाती। जीवन भर भटको छानो दुनिया का कोना कोना, समय बहुत ही मूल्यवान है, व्यर्थ कभी मत खोना। रहती थी बापू की कटी में हरदम घड़ी लटकती, उन्हें एक क्षण की बर्बादी थी अत्यधिक खटकती। बच्चों तुम भी उसी भांति पल पल से लाभ उठाओ, व्यर्थ न जाए कभी एक क्षण ऐसा नियम बनाओ। गांठ बांध लो नहीं पड़ेगा कभी तुमको दुख ढोना, समय बहुत ही मूल्यवान है, व्यर्थ कभी मत खोना। अब सब उत्सुक थे सुनने के लिए बच्चे का फैसला, और गए तो पूछा, हाँ बच्चे बतलाओ तुम्हें क्या लगता है कौन है ज्यादा मूल्यवान। बच्चे ने मुस्कुराते हुए गाया और कहा, एक गीत सुनाता हूँ मैं तुम्हें, उसी को समझ लेना मेरा फैसला। चिड़िया से है उड़ना सीखा, तितली से इचलाना, भंवरों की गुंजन से सीखा राग मधुरतम गाना। तेज लिया सूरज से हमने चांद से शीतल छाया, टिमटिम करते तारों की हम समझ गए सब माया। सागर ने सिखलाई हमको गहरी सोच की धारा, गगनचुंबी पर्वत से सीखा हो ऊंचा लक्ष्य हमारा। समय की टिक टिक ने समझाया सदा ही चलते रहना, मुश्किल कितनी आन पड़े पर कभी ना धीरज खोना। प्रकृति के कण कण में है सुंदर संदेश समाया, ईश्वर ने इसके द्वारा जो अपना स्वरूप दिखाया। जब ये कविता सुनी तो सब आपस में सोचने लगे, अरे ये तो इसका मतलब ये हुआ कि हम सब आपस में भाई भाई ही हैं, एक दूसरे के बिना हम सब भी नहीं रह सकते।